सलाम गाइस, उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। आज का व्लॉग भी बड़ा स्पेशल व्लॉग है। आज यूके में बॉन फायर नाइट है जो हर 5 नवंबर को मनाई जाती है। लोग इसमें फायर वर्क वगैरह लगाते हैं और पटाखे जो होते हैं और आग लगाते हैं घरों के कचरे वगैरह को। पर आग नहीं लगानी चाहिए, उससे मसला बन जाता है। कार्बन डाइऑक्साइड भी बहुत ज़्यादा हो गई है, धुआं सारा फ़िज़ा में फैला हुआ है, सांस लेना मुश्किल हो जाता है और पहले ही ऑक्सीजन की कमी है दुनिया में और आज इतनी ज़्यादा आग लगाई जाती है, धुआं ही धुआं है सारा। तो चलें आपको फायर वर्क दिखाते हैं जी। ब्रेडफोर्ड में आज देखें जी कैसे हर तरफ बॉन फायर नाइट हो रही है। हर तरफ शुरशुरियाँ चल रही हैं, फायर वर्क चल रहे हैं, डज़ा डब लगा हुआ है लेकिन मसला ये जो स्मोक है ना बहुत ज़्यादा है, कपड़ों से भी स्मेल आने लगी है, कार्बन डाइऑक्साइड बहुत ज़्यादा है ऑक्सीजन में, हर तरफ स्मोक फैली हुई है। तो अगर आपको आस्थमा वगैरह तो एहतियात करें, घर में रहें। आंखें जल रही हैं, ऐसा फील हो रहा है, आंखों में जलन हो रही है, विंडो वगैरह बंद करें। थोड़ा ये डेंजरस भी है, ये स्मोक जो है बहुत ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड है, बहुत ज़्यादा स्मोक फैली हुई है। अब ये बारिश होगी तब भी इसका असर कम होगा। हर तरफ पटाखे हो रहे हैं जी, बॉन फायर नाइट है, धुआं ही धुआं है। वो देखें कितने खूबसूरत पटाखे फायर वर्क चल रहे हैं। ये मैनचेस्टर रोड के ब्रिज पे आ गए हैं जी। इसका व्लॉग मैंने पहले भी बनाया था। तो बम फन नाइट है, सारे पटाखे वगैरह छूट रहे हैं बहुत ज़्यादा। इर्द गिर्द जो है वो देखें, ये देखें जी, चेक करें, ये देखें कितना खूबसूरत माहौल है। मैनचेस्टर रोड का मैंने पहले भी व्लॉग बनाया था। आज सारे फायर वर्क हो रहे हैं, तो मैं कोशिश कर रहा हूँ इनको रिकॉर्ड करने की, लेकिन मुझसे मिस हो जाते हैं जब मैं उस तरफ कैमरा करता हूँ। वो सामने चेक करें, BD3 की तरफ कितने फायर वर्क हैं, वो देखें। ये BD3 है जी। काफ़ी फायर वर्क हो रहे हैं BD3 की तरफ। रश चेक करें मैनचेस्टर रोड पे, रश कितनी है।
मैनचेस्टर रोड को क्रॉस करेंगे। अब यहाँ से क्रॉसिंग से, ये क्रॉसिंग बनी हुई है, सिग्नल का वेट करते हैं। काफ़ी बड़ा रोड है ये, 3-4 क्रॉसिंग आ जाती हैं इसके ऊपर। दोनों साइडों के रोड को क्रॉस करना है। काफ़ी रश है जी, रोड भी काफ़ी बिजी हैं। ये अब BD5 की तरफ आ गए हैं। ब्रैडफोर्ड में आज देखें जी कैसे हर तरफ bonfire नाइट हो रही है। जी bonfire नाइट के बाद धुआं कितना हो गया है। यूके में आज bonfire नाइट थी, आपको मैंने शो किया, कराए थे पटाखे वगैरह। उसके बाद देखें फॉग कितनी हो गई है, सारा धुआं है, धुएं से भर गया ब्रैडफोर्ड। जी bonfire नाइट के बाद धुआं कितना हो गया है। यूके में आज bonfire नाइट थी, आपको मैंने शो किया, कराए थे पटाखे वगैरह। उसके बाद देखें फॉग कितनी हो गई है, सारा धुआं है, धुएं से भर गया ब्रैडफोर्ड। रात को सारी bonfire नाइट होती रही है, लोग कचरे जलाते रहे। अब देखें फॉग कितनी ज़्यादा हुई हुई है। अब सारी सुबह फॉग हो गई है ब्रैडफोर्ड में। सुबह के 8 बज रहे हैं जी, लेकिन इतनी ज़्यादा फॉग है कि ना पूछें, बहुत ज़्यादा फॉग है। तो आज का व्लॉग आपको अच्छा लगा होगा bonfire नाइट का, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अच्छी अच्छी वीडियो के लिए। थैंक यू सो मच गाइस फॉर वाचिंग। हैव अ लवली इवनिंग एवरीवन, टेक केयर, बाय।